the session. I would appreciate if the audience settles down. And we have a little less noise. Thank you so much. Thank you. It's an absolute honor for me to be chairing a panel, or moderating a panel actually, today, which has two extremely learned and scholarly foreign policy experts of Pakistan. The panel today is Pakistan's Foreign Policy and Economic Challenges. And when we look at policy making, we usually take it piecemeal. We usually look at it from a very siloed vision. If you're looking at foreign policy, we only look at the foreign policy parameters. We think like that, our perceptions get affected by that, the comprehension, how you formulate it, and I think that is where you go wrong. The notion of the systemic thinking is what precisely required whenever there is any type of foreign policy or any policy articulation, so to speak. And our panel today, which I'm going to introduce in a little while, is actually the type of people who have this notion of systemic or system thinking in their overall policy articulation. A couple of years back, when Pakistan made this attempt at policy articulation, the security policy of Pakistan, when it was unfolded, there was a huge concern that was brought up by the audience and the people who went through that document, or the summary of that document, where a lot of emphasis was placed on geoeconomics rather than geopolitics. And a lot of debate and a lot of noise was raised as to, has Pakistan changed its security parameters? Are we not looking at Kashmir any longer? Have we deviated from our principal stance on several issues? But when anyone went to the fine details or the fine print of that policy document, one thing was loud and clear, that policy cannot be looked at through a siloed approach. As I mentioned earlier, policy has to be entwined with other policy parameters. So if you're looking at defense policy, it is wedded with foreign policy. If you're looking at foreign policy, it is very much a part and parcel of how our economic parameters or economic policy works. And I'm quite sure none of you are here to listen to me, but rather to the two panelists. So without further ado, I would like to introduce my two panelists today. Professor Dr. Malia Lodhi, Pakistan's ambassador and permanent representative. She is very much a professor, so let me call her a professor as well. Being a teacher myself, I call everyone either a doctor or a professor. So Dr. Malia Lodhi has been Pakistan's ambassador and permanent representative to the United Nations in New York. She has also served as Pakistan's ambassador to the US twice, as the High Commissioner to Britain. She has authored several books. She has been awarded President's Hilal-e-Imtiaz, which is a great honor, madam, mashallah. And she has been representing Pakistan as a public policy scholar at the Woodrow Wilson Center for International Scholars in Washington as well. Our second scholar, our second speaker or panelist for today is Ambassador Izaz Ahmed Chaudhry Saab, who has served as the member of Pakistan Foreign Services for 37 years and rose to the rank of Foreign Secretary of Pakistan. Ambassador Chaudhry's last diplomatic assignment was as a Pakistan's ambassador to United States of America. And he has, if I actually end up reading the entire resume of both my panelists, that would actually take 1 hour. So I'm absolutely cutting these short. He has also served as Director General of Institute of Strategic Studies, Islamabad. And during his tenure, the Institute underwent some fascinating transformation, which has once again put that institute into a policy limelight. He has authored a book, Diplomatic Footprints, which is his memoirs through his service. And he has recently established
think tank called the Sanobar Institute, and we so look forward to the Sanobar Institute reaching the heights that it aims to do. So this is a very, very brief introduction of my two panelists. I would start by asking Dr. Maria Lodhi the question, and I think you have been the silent force behind the title of this panel as well. So Dr. Saiba, when we talked about geoeconomics and geostrategic and this particular debate that I talked about, the NSP putting more emphasis and people raising a lot of noise, so can we actually look at foreign policy articulation as only a foreign policy subject, or we need to mix it with economics, and why do we need to do that? Thank you. You have your 5 minutes. कौन है? आवाज आ रही है आप लोगों को? अस्सलाम वालेकुम. मुझे बहुत खुशी हो रही है कि इतनी ख्वातीन है इस कमरे में, बिकॉज अमूमन मैं आती हूँ ऐसे फंक्शंस पे और मुझे ख्वातीन इतनी नहीं नज़र आती हैं. सो अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ऑल द गर्ल्स इन दिस रूम. इसके साथ मैं शुरू करना चाहती हूँ बस एक फिक्रे से उर्दू में, फिर मैं अंग्रेज़ी में आ जाऊँगी. कि मुझे पता है आप लोग सब खड़े नहीं हो सकते इस वक्त बिकॉज ऑकवर्ड है, लेकिन अगर आप लोग सब दिल में एक दुआ दीजिए फॉर द शोहदा ऑफ गाज़ा. शुक्रिया सलमा, आपने इतना लंबा सवाल पूछा है. आई हैव टू नाउ थिंक ऑफ First of all, I hope you can hear me clearly. I think, and I always start anything on foreign policy, Pakistan's foreign policy, by saying that a country's foreign policy begins at home. It doesn't begin outside the country. So unless the country's domestic base is strong and firm and sovereign and independent, we cannot have an independent foreign policy. So if, as a country, we are mired in political instability, political uncertainty, people don't know what's going to happen next, then remember, if our own people don't know what's going to happen next, people outside also don't know what's going to happen next. And they will engage with us on that basis. Also, because the title is Foreign Policy and Economic Challenges, a country's economic strength is what gives strength to foreign policy. If you are economically weak and you are a begging state and you go from capital to capital asking people for bailouts, you can imagine, all of you can imagine, what kind of a foreign policy would that be? It would be very weak, it would be very ineffective, and we would not have the respect that we as a country deserve, because our people believe in an independent foreign policy. Our people believe that we should not submit to the dictates of anybody outside our country. So I think that should be very clear to us. Our economic challenges over the last several years have affected our foreign policy. There's no question about that. Because our economic challenge is the worst crisis we have faced in our history, entire history. And the reason for that is very simple. The reason is we do not earn as much as we spend. That means the government does not earn as much as it spends. It does not tax itself, meaning the elite. And it doesn't tax the affluent members of our society. That doesn't mean the middle class or the salaried class, but it doesn't tax the super elite of our country. As we don't do that, we are constantly in financial trouble. There are many other reasons why we are in financial trouble, but this is the core reason. The fiscal deficit of Pakistan is responsible for a constant economic crisis and economic challenges. We face them every 2 years. Then our leaders, whether they're civilian or they're military, go running. Whether they go to Riyadh, or they go to Beijing, or they go to Washington, or they go to the IMF, we seek bailouts. So I think for me, the most important factor is that unless we put our house in order,
we are unable to really pursue an effective foreign policy. Having said that, the other thing that has struck me over the years in my long experience in diplomacy and foreign policy is we have never carried out in many, many years, almost two decades, perhaps more, a wide-ranging review of our foreign policy. Reviews are essential because the world is changing, and the world is changing at a very, very fast speed. Therefore, once the geopolitical environment changes, and the region changes also, we have to see how we can then frame a strategy that helps us pursue our goals. Now, a review of foreign policy doesn't mean that our goals and objectives should be revised in any way. Our goals remain fundamentally the same, but the strategy to execute those goals, to implement and to achieve and secure those objectives, obviously have to change with a changing environment. So I'll mention two or three aspects of the international environment, and then I'll say a few words about foreign policy, and we'll move on then to more specific specifics. Salma is giving me looks. She wants me to hurry up. So what are the key elements of the global environment today that we need to respond to? The first is multipolarity. This is not a unipolar world. It stopped being unipolar almost 15 or 20 years ago, although sometimes our elite thinks it's still unipolar. That's why I think they need to get it a little real. It's multipolar because power is being dispersed in the international system. This is not a bipolar world also, in the classic sense of the word. Power has gone to different hands for different reasons. And power is not just military and economic power. Power now depends on many other dimensions of power. And one area which is missing in our foreign policy, and I've been screaming and shouting, is soft power. Soft power has to be incorporated in our foreign policy, but it isn't. Now, soft power doesn't mean an individual who makes an effort, as Assab did when he was our ambassador in the Netherlands, for example, and in Washington. Soft power means that we have a national strategy to implement soft power as part. Soft power is not song and dance alone. People think it's just song and dance. It's not. It's cultural projection, but it's also about how a country conducts itself, which appeals to people outside. So in other words, soft power is about being liked in the international system. It's as simple as that. So the review is essential, I think, right now because of multipolarity, and also because the defining geopolitical reality of our world today is the US-China confrontation. And as you know, we have historic ties with the United States, but our strategic priority is with China today. China is the country that meets Pakistan's economic and security interests, and therefore, it will always have overriding priority over our relations with any other country of the world, so let's be clear. But this confrontation is affecting our region in many ways, and we can discuss that a little later. And the third aspect of the international environment that I would mention is the complete, jisko Urdu mein kehte hain na, dhajiyan uda ke rakh di hain, of a rules-based order. Dhajiyan. Aaj jo Gaza mein ho raha hai, dhajiyan uda ke rakh di hain. Yani ki international law to chode kuch bhi nahi hai. Koi respect nahi hai for law, for humanity, for anything. So this is another feature of our environment. It's not new. Gaza mein hume bahut zyada wo vividly nazar aa raha hai. Lekin it's already there. Humne apne khitte mein dekha hai. Prime Minister Modi ne jo kiya hai Maqbooza Kashmir mein, wo kya hai? So we are also seeing unilateralism. We're seeing countries just defy Security Council resolution of the United Nations, defy actually any norm of humanity. Law to alag cheez hai, dur ki baat hai. That's the third feature. And finally, I would say, and we will return to this because it's a topic that I really would like the audience to be part of, which is the rise of middle powers in the world. Because us tarah ka bipolar system ab nahi raha, jo ke ek zamane mein tha. So middle powers are countries which are not superpowers, but they're not weak powers, but they have the ability to shape geopolitics. Let me give an example. Turkey is a middle power. It has relations with the West and the East, but it plays its own role, and it leverages both relationships with Russia as well as the United States. Then there is a middle power. Saudi Arabia is playing the role of a middle power. Germany is a middle power. Japan is a middle power. India is a middle power. You will ask, Pakistan, is it a middle power? Middle power doesn't depend just on population. Although it is one factor,
but it's not the only factor. Middle power depends on the ability of that country to have the strength, the courage, and the will, and the determination to influence and shape geopolitics. So at this time, I will say that our potential is to be a middle power, but we are not a middle power. Let's be very clear on that score. Inshallah, we will become one once there is an elected government in place, and that elected government is allowed to run this country according to what the people have sent them to run this country for. Only then can we realize our potential. So I think it's in this broad environment that we have to pursue our foreign policy. So let me just sum up and then hand it back to Salma. Summing up, foreign policy begins at home, has to reflect domestic strength or weakness, global environment changing, regional environment in flux, broad review needed to assess how best we can pursue our strategic goals. Our strategic goals remain the same. Soft power must be incorporated as part of our foreign policy approach. And finally, only an elected government, mark my words, only a genuinely elected government, not an imposed government, can frame a proper foreign policy that reflects the aspirations of our people. Because a foreign policy that is isolated and divorced from the aspirations of our people is not worth its name. It is an elite foreign policy, and elite foreign policies do not earn respect internationally because logon ko pata hota hai ki ye to sirf ek chote si elite keh raha hai, ye logon ki umangon pe to based nahi hai. So I will end it there because I think it's such a huge topic. Thank you, madam. That was an excellent kind of providing us a guideline as to how we should look at the foreign policy and also have economics as part of that. Ambassador sir, you have a vast experience. Aapne bahut sare capitals mein serve kiya hai. And both of you have actually worked through some very trying times for Pakistan. And the very fact that we have this huge audience in this auditorium, which is actually formidable, is the fact that people really want to learn from the wisdom. We need not reinvent the wheel, but one thing that I've noticed, especially with India, our next door neighbor, is the fact that they have used economics as a major transformer, especially in a very key conflict area such as the occupied, Indian occupied Jammu and Kashmir, where you even have the Muslim countries investing very heavily and disregarding the concerns, and Pakistan is so wedded to that Ummah question and seeking its compass from the Muslim world and all. So if you were to give this suggestion, how would you actually think what Pakistan actually needs to do to develop its economic diplomacy or with economics, with diplomacy in this regard? Malia Saiba has mentioned these two, three factors that she has highlighted. In one of her articles, she actually used the term geopolitical renting of Pakistan's spatial positioning as a factor to earn. Is it okay for us to be relevant negatively rather than positively? And I know it's a very loaded and a very there type of a question, but please, you have your 5 minutes. Thank you. Thank you, Salma Saiba, and it's a pleasure to share this podium with Dr. Maliha Lodhi, a great scholar and also a good friend. Main Dr. Saiba ki teen baaton se bilkul ittefaq karta hoon. Pehli baat to unhone bilkul kahi ke Pakistan ki kharja policy Pakistan ki dakhla policy se judi hui hai. आप ये नहीं कर सकते कि आपका दाखली माहौल तो अफराद का और तफरीद का शिकार रहे और बाहर आप बहुत ज़बरदस्त नज़र आए, ऐसे होता नहीं. दूसरी, उन्होंने ये बिल्कुल बात सही कि दुनिया बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, खुदारा आप भी तब्दील हों, और उसके लिए उन्होंने कहा कि आप रिव्यू करें अपनी खारजा पॉलिसी को. बिल्कुल दुरुस्त बात. मैं चार या पाँच चीज़ें सलमा साहबा के सवाल के जवाब में भी कहूँगा. पहली बात तो ये है कि हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है कि हम दूसरों की इमदाद पे इतना इन्हेसार करते रहे
के एक डिपेंडेंसी सिंड्रोम जिसे अंग्रेजी में कहते हैं हम उसका शिकार हो गए। हालांकि हकीकत यह है कि पहले शायद आए हों लेकिन अब हमें बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि कहीं से कोई मुफ्त डॉलर नहीं आ रहे। आपको अपने पांव पर खड़ा होना पड़ेगा और सीखना पड़ेगा, इसके अलावा और कोई हल नहीं आपके पास। दूसरी मैं ये समझता हूँ बात कि पाकिस्तान जब बना तो उस वक्त हिंदुस्तान की तरफ से इतना खासमाना रवैया था कि हमें अपनी खारजा पॉलिसी में सिक्योरिटी को, तहफ़ुज़ को, हिफाजत को बहुत एक कलीदी पोजीशन देनी पड़ी। इसीलिए हम अमेरिका की तरफ भी देखते रहे और दूसरी जगहों पे भी देखते रहे क्योंकि हिंदुस्तान ने हमारे साथ शुरू में बहुत ही नाइंसाफियां की और बहुत ही हमारे साथ मुखासमाना रवैया रखा। तो ऐसे में ऐसा सिक्योरिटी का हमारा पूरा सिंड्रोम बना कि हम सिक्योरिटी से निकल ही नहीं सके। हम सारा वक्त अपनी, अब आके पिछले साल नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी बनी जिसमें उन्होंने कहा कि अगर आपने अपने मुल्क को तहफ़ुज़ देना है, नेशनल सिक्योरिटी देनी है, तो फिर तीन काम करने पड़ेंगे। ट्राइपॉड होगा जिसमें ट्रेडिशनल डिफेंस भी होगा लेकिन इकोनॉमिक सिक्योरिटी और ह्यूमन सिक्योरिटी, ये, और उसमें उन्होंने कहा कि प्राइमेसी टू इकोनॉमिक सिक्योरिटी, पर्टिकुलरली जियो इकोनॉमिक्स। तो जब तक हम इकोनॉमिक्स की तरफ नहीं जाएंगे आप और किसी तरफ से, दूसरी तरफ से आप कोई मदद आपको नहीं मिलेगी। अगर आप वो कर लें, आपका अगर घर अपने एक इंडिविजुअल के तौर पर भी देख लें कि अगर आपके घर में दाने हैं तो आप देखेंगे कि दुनिया आपको बड़ी वक़्त देगी। तीसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि जो हमारी जियोग्राफिकल लोकेशन है, हम इस पर बड़ा नाज करते थे कि हम तो जनूबी एशिया को मिलाते हैं वस्ती एशिया के साथ और मगरबी एशिया के साथ, लेकिन आपने देखा कि ऐसा कुछ नहीं है। नॉर्थ साउथ कनेक्टिविटी तो हो सकी लेकिन ईस्ट वेस्ट कनेक्टिविटी नहीं हो सकी। इसमें सारा कसूर हमारा नहीं है, हमारे दोनों हमसायों का भी है। वो कहते हैं ना, किसी शायर ने कहा था कि एक ऐसा शजर मोहब्बत का लगाया जाए कि जिसका हमसाए के आंगन में भी साया जाए। ना हमारे मशरकी हमसाए ने वो आंगन, वो पेड़ लगाया, ना मगरबी ने, और हम भी उसका कुछ ना कर सके। तो नतीजा ये है कि पूरा साउथ एशिया और पूरा वेस्ट एशिया आज आपस में कनेक्टेड नहीं है और वो हम नहीं कर सके जो फ़ायदा हमें होना था जियोग्राफिकल लोकेशन का। मैं तो ये कहूँगा कि इवन नॉर्थ साउथ कनेक्टिविटी हम सही नहीं कर सके। गवादर जाइए और आपको देखेंगे कि इससे खूबसूरत पोर्ट दुनिया में नहीं है। इससे पोर्ट मैंने बहुत पोर्ट्स देखी हैं, यहाँ गल्फ में भी है, लेकिन इतनी खूबसूरत पोर्ट, उसका एक हैमर हेड बना हुआ है और मजाल है कि वहाँ पे कोई तूफान आ सके। तो उधर काम भी बहुत हुआ है लेकिन हम उसका खातर खा अभी तक इस्तेमाल कर नहीं सके। और चौथी बात मैं ये कहूँगा कि हमने अपने माशरे में और अपने रवैयों में तशद्दुद को बहुत जगह दे दी, एक्सट्रीमिज़म को, बल्कि मैं कहूँगा वायलेंट एक्सट्रीमिज़म को। ये जो इंतहा पसंदी है इसने भी हमारी खारजा पॉलिसी और हमारी दाखला पॉलिसी को मुतासर किया है और वक्त आ गया है कि हम सेनर वॉइसेस को मौका दें और वो ये रोकें इन तमाम चीज़ों को। अच्छा, आपने फरमाया कि इकोनॉमिक डिप्लोमेसी, मैं फिर डॉक्टर साहबा की बात को दोबारा दोहराऊँगा कि आपको अपना इकोनॉमिक हाउस इन ऑर्डर करना पड़ेगा। अच्छी अंग्रेज़ी बोल लेने से कोई मुतासर नहीं होता। और मैं आपको बताऊं कि तीन या चार काम आपको करने होंगे। पहला तो आपको ये करना होगा कि हम ये जो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस है, किसी बिजनेसमैन से पूछ लीजिए, वो जब लगाता है, कोई बिजनेस लगाता है तो कितना तंग करते हैं हमारे। मैं खुद गवर्नमेंट का हिस्सा रहा हूँ, मुझे पता है कि गवर्नमेंट वाले जो हैं वो पूरी तरह फैसिलिटेट, हमें अपना रवैया बदलना पड़ेगा। दूसरा मैं ये समझता हूँ कि हमें रवैया इंडस्ट्री की तरफ बहुत बदलना पड़ेगा। समहाउ कुछ ऐसा लगता है जैसे हम समझते हैं कि इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो खून चूसता है, ब्लड सकर है, हालांकि वो जॉब्स भी देता है। और जब से चीन ने और हमारे मुल्क हिंदुस्तान ने ये रवैया बदला तो आपने देखा कि तरक्की करनी शुरू की। तो हमें इंडस्ट्री की तरफ मेरे ख्याल में अपना कदम बढ़ाना पड़ेगा। तीसरी चीज़ मैं ये कहूँगा कि हमारे यहाँ जो डिस्क्रिपेंसीज बहुत हैं, वर्टिकल इनइक्वालिटीज़ भी बहुत हैं, यानी अमीर बहुत अमीर है, गरीब बहुत गरीब है, और हॉरिजॉन्टल भी हैं, यानी कुछ इलाके और शहर इतने गरीब और पसमानदा हैं और कुछ जो हैं वो बहुत ही तरक्की करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये तीन चार चीज़ों पे आप अगर तवज्जो दे दें तो कोई शक नहीं है। लेकिन सबसे आखिर में सबसे बड़ी बात वो जिसमें डॉक्टर साहब ने भी कहा था, लिव, डू नॉट लिव बियॉन्ड योर मीन्स। जो आप देखिए इस वक्त जो कुछ भी हम कर रहे हैं,
यानी जितना FBR पैसा कमाता है वो सब का सब कर्जों की किस्त में अदा हो जाता है. तो हम जो कुछ भी कर रहे हैं वो सब कर्जे के पैसे से कर रहे हैं. अगर इस बात का एहसास हो जाए हमारी हुकूमतों को, हम लोगों को भी और तमाम इदारों को भी, तो आपको अंदाज़ा होगा कि हमें अपने जिसे कहते हैं ना पाँव उतने ही फैलाएं जितनी हमारी चादर है. बहुत शुक्रिया. थैंक यू सर. आपने आसानी कर दी, उर्दू में भी आप आ गए, सो इट्स अ बायलिंगुअल थिंग. चाहे कोई उर्दू में बात करना चाहे या इंग्लिश में करना चाहे. मेरा सवाल मैडम आपसे फिर वही होगा जो मैंने एजाज साहब से पूछा था, एंड आई वुड लाइक टू सीक योर इंटेलिजेंस ऑन दैट. हम लोगों ने एक चीज़ ये देखी है ख़ासतौर पर पाकिस्तान को जब हम साउथ एशिया में प्लेस करते हैं, दैट एनी टाइम दैट वी वॉन्ट टू कनेक्ट विद इन साउथ एशिया, physically we have to move out of South Asia to re-enter South Asia. So the connectivity within the region, if we turn that South Asia as our compass in a sense that if we relate ourselves with South Asia or we situate ourselves in South Asia. So Pakistan is the least connected country, or most of the countries of South Asia are least connected with one another. तो हम फिर ये एक रीजनल सेंस किस तरह बनाएंगे, एक मेरा सवाल आपसे ये है. दूसरा मेरा सवाल आपसे ये है कि इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर का, वही सवाल मैंने एजाज साहब से भी किया था, सो अगर आप उस पर भी थोड़ा सा रोशनी डालें एजाज साहब. इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में जो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है वो कश्मीर की प्रॉब्लम को किस सतह पे लेके जाएगी, और क्या हमें उसका एहसास है कि आने वाले सालों में या दहाइयों में कश्मीर किस डायरेक्शन में जा रहा है. मैडम आपका मैं व्यू चाहूँगी और फिर सर आपका मैं चाहूँगी. देखिए रीजनल कनेक्टिविटी की जो आप बात कर रही हैं, अव्वल तो ये कि मैंने कहा शुरू में भी कि हमारी स्ट्रेटेजिक प्रायोरिटी चाइना है, और चाइना की वजह से एक नॉर्थ साउथ कनेक्टिविटी तो हो रही है CPEC के ज़रिए. क्लियरली पार्ट ऑफ बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो कि 21st सेंचुरी का सबसे एम्बिशियस एंड बिगेस्ट इकोनॉमिक एंटरप्राइज है, उसका पाकिस्तान एक हिस्सा है, काफ़ी अहम हिस्सा है. सो उस हद तक तो है कनेक्टिविटी ठीक है. ये स्ट्रिक्टली साउथ एशिया नहीं है. ये भी बात करें कि जो BRI है या जिस CPEC को हम बहुत ज़्यादा सेल कर रहे हैं, बल्कि ओवर सेल कर रहे हैं, क्या हम उसकी ग्रेविटी को समझ रहे हैं? क्या हम उससे उतना फ़ायदा उठा रहे हैं जितना हम उसको मार्केट कर रहे हैं टू एन आउटसाइडर? मेरा तो ख्याल है कि मार्केट कम हो रहा है, काम ज़्यादा हो रहा है. इट्स द अदर वे अराउंड. आई थिंक देयर इन लाइज पाकिस्तान फ्यूचर. इट्स फ्यूचर इकोनॉमिक प्रोग्रेस लाइज इन द इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन, फुल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ CPEC. ये नहीं कि CPEC आधा आधा इम्प्लीमेंट हो. सो आपने साउथ एशिया की रीजनल कनेक्टिविटी की बात की. हाउ कैन दे बी कनेक्टिविटी व्हेन वी हैव अ नेबर दैट हैज़ बीन अ बुली ऑन द ब्लॉक, दैट डज इलीगल थिंग्स, दैट हैज़ नेवर इम्प्लीमेंटेड UN सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस ऑन मकबूजा कश्मीर, तो किस तरह की कनेक्टिविटी हो सकती है? कुछ लोग कहते हैं, मुझे एक दो TV इंटरव्यू से भी उन्होंने लोगों ने पूछा, एक दो सेमिनार्स पे भी, कि छोड़ें जी कश्मीर क्या मुसीबत में फंसे हैं, चलें जी हम तजारत शुरू करते हैं हिंदुस्तान से. मैंने कहा आप खड़े होकर कहें ना, पाकिस्तान की आवाम से पूछें और फिर जवाब सुने उनका कि क्या होगा उनका जवाब. सो ये कहना बड़ा आसान होता है. दूसरा ये कि कोई मुल्क अपना असूल पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता. मुझे याद है अभी रिसेंटली ही किसी ने मुझे कहा, किसी मगरबी मुल्क सफ़ीर था, तो उसने कहा आपका तो मुल्क इतना कमज़ोर है तो आप क्यों मकबूजा कश्मीर की बातें करते फिरते हैं. मैंने कहा जी हम कमज़ोर ज़रूर हैं मगर असूल पसंद हैं. आप लोग जो हैं, आप लोग स्ट्रॉन्ग हैं लेकिन असूल नहीं आप जानते और ना उसके पाबंद हैं. सो आप मुझसे इसकी बात मत करें कि स्ट्रॉन्ग कौन है और वीक कौन है. हम समझते हैं कि हमारी स्ट्रेंथ आती है हमारी असूली पोजिशन पर. सो मकबूजा कश्मीर पर जो हो रहा है, मैं समझती हूँ कि क्या मैं किस तरह से उसको बयान करूं, मगर ये ज़रूर है कि वहाँ पर जो मोदी हुकूमत का प्लान है वो ये है कि किसी तरह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट से लोगों के दिल और दिमाग जीत जाएं. ये पॉसिबल नहीं है. बहुत कोशिशें इस तरह की हो चुकी हैं. कॉलोनियलिज्म में तो यही कोशिश थी ना. तो क्या करते थे जब कॉलोनियल रूलर्स होते थे, कि वो इकोनॉमिक गुडीज़ दे देते थे और समझते थे कि इससे लोग बिल्कुल उनके वो हो जाएंगे, मातहत हो जाएंगे. इस तरह आप दिल और दिमाग नहीं जीत सकते हैं. जब तक सेल्फ डिटर्मिनेशन और जब तक आज़ादी नहीं मिलेगी कश्मीरी
मकबूज़ा कश्मीर के लोगों को, जम्मू एंड कश्मीर के, तो ये पॉसिबल नहीं है। जहाँ तक अब ज़ाहिर है इंडिया पाकिस्तान का इशू इससे रेज़ होता है बिकॉज़ कनेक्टिविटी, तो आप उसकी बात कर रही हैं। अव्वल तो ये कि दूसरी तरफ हमारे देखें, आई ऑलवेज से देर आर वेरी फ्यू कंट्रीज़ इन द वर्ल्ड हु हैव सो मैनी कंटेस्टेड बॉर्डर्स एज पाकिस्तान डज। ऑन ऑल साइड्स वी हैव ईदर डिफ़िकल्ट नेबर्स और कंटेस्टेड बॉर्डर्स। दो तरफ तो कंटेस्टेड है ना, लाइन ऑफ कंट्रोल है, और दूसरी तरफ जिसको कहते हैं ड्यूरेंट लाइन है, जो कि अभी तक उसकी रिकग्निशन नहीं है एज एन इंटरनेशनल बॉर्डर। वो अलग बात है कि हम उसको इग्नोर करते हैं, फ़र्क नहीं पड़ता हमें, हम अपना काम जारी रखते हैं, लेकिन बात तो है। इस माहौल में बहुत मुश्किल है रीजनल कनेक्टिविटी। सो आई थिंक आई विल कम बैक टू दिस कि लोग इधर उधर चले जाते हैं कि जी अगर इससे इस मुल्क से ये हो जाए तो हमारा ये हो जाएगा। आप अंदर तो देखें, अपनी कुव्वत को तो तलाश कीजिए, देखें तो सही कि आपकी स्ट्रेंथ कहाँ है और उसको किस तरह से आपने आगे लेके जाना है। सो आई वुड आंसर दैट क्वेश्चन इन दैट वे। ऑन मकबूज़ा कश्मीर आई एम वेरी क्लियर, देर इज़ नो वे द इंडियन गवर्नमेंट कैन विन द हार्ट्स एंड माइंड्स ऑफ द कश्मीरी पीपल थ्रू एनी काइंड ऑफ इकोनॉमिक गुडीज। इफ दे हैड डन सो दे वुड हैव हैड द गट्स टू होल्ड एन इलेक्शन देयर। हालांकि उनकी इलेक्शन बिल्कुल कंट्रोल्ड होती है, वो कंट्रोल्ड इलेक्शन भी नहीं कर पाए अब तक। सो 2019 से आज तक उन्होंने जो भी स्टेप्स लिए हैं, जिसमें कि डेमोग्राफिक चेंजेस हैं, मुख्तलिफ इलेक्ट्रल चेंजेस किए हैं ताकि जम्मू को ज़्यादा वेट दिया जाए बनिस्बत कश्मीर के, हिंदूज़ को ज़्यादा सीटें दी जाएँ बनिस्बत मुसलमानों के, वो सारे हरबे इस्तेमाल हो चुके हैं, लेकिन इलेक्शन नहीं करा सके। सो अगर आप इलेक्शन कराने की कुव्वत ही नहीं रखते और आपको डर है, इतने डरपोक हैं आप, तो आप क्या दिल और दिमाग जीतेंगे किसी का? मैं आप ही इसी सवाल का जवाब देखें। ये इसमें कोई शक नहीं कि जनूबी एशिया, जिस तरह आपने कहा, लीस्ट इंटीग्रेटेड है, और उसकी बड़ी वजूहात भी हैं, टफ़ नेबरहुड है। लेकिन मैं ये भी समझता हूँ कि कुछ मौाक़े ऐसे आए थे जब ये हो सकता था, जिस तरह वाजपेयी साहब जब लाहौर आए थे। लेकिन जब से मोदी साहब ने इक्तदार संभाला है, मुझे हिंदुस्तान की तरफ से कोई ख्वाहिश नहीं लग रही कि वो पाकिस्तान के साथ अच्छी हमसायगी भी चाहते हैं, इवन नॉट गुड नेबरली रिलेशंस। तो मैं समझता हूँ कि ऐसे में अगर आप यूनिलैटरली भी जेस्चर्स करेंगे, वो चलते नहीं। आपने करतारपुर किया, आपने कुछ जेस्चर्स किए, वो चले नहीं हैं। इसलिए नहीं चले क्योंकि वहाँ जो प्रोग्राम चला रहे हैं हिंदुत्व की वजह से, उन्होंने एक अपनी एक हिंदू रियासत बनानी है, ऐसे में पाकिस्तान के साथ दोस्ती फिट नहीं होती है उनके प्रोग्राम में, और ना ही कश्मीर के साथ कोई उसको अमन। तो उन्होंने किया क्या है कि कश्मीर के अंदर कोशिश ये कर रहे हैं कि वहाँ की पूरी कश्मीरियत और उनकी जो आइडेंटिटी है उसको तब्दील किया जाए। तो चुनाचे जिस तरह बड़े पैरेलल्स हैं, मैंने बल्कि आज जो आर्टिकल भी लिखा है वो इन्हीं दोनों पे लिखा है कि पैलेस्टाइन और कश्मीर दोनों के जो लोग हैं, इन्होंने बड़ी स्ट्रगल की है, और जब किसी भी एक कम्युनिटी को दीवार से लगाया जाए तो वो रिएक्ट करती है। इसलिए मैंने कभी भी हमस के अटैक्स को कभी एक्शन नहीं कहा, वो रिएक्शन थे जो इतने सालों से, यही कश्मीरियों के साथ भी हो रहा है। लेकिन पाकिस्तान कश्मीरियों का कभी साथ नहीं छोड़ सकता है। उसकी वजह यह है कि ये सदियों के नाते हैं, ये 70-75 साल की बात नहीं, उनके सारे दरिया इधर आते हैं, उनकी मंडियां इधर थी, ये लैंग्वेज के, कुजीन के, ड्रेसेस के, हर चीज़ के नाते हैं, तो वो तो टूट नहीं सकते मेरे ख्याल में। लेकिन ये ज़रूर है कि मोदी सरकार के जो हम देख रहे हैं अजाइम, उनको हम भांपें और उनके मुताबिक अमल करें। अब उसमें जंगें भी हुई, इनडायरेक्ट भी स्ट्रेटजी हुई, सब कुछ हुआ, लेकिन कुछ चला नहीं। मैं ये समझता हूँ, अब ये मेरा एक ऐसा नुक्ता है जिस पे शायद राय दो से ज़्यादा हूँ, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के पास जो गिलगित बल्तिस्तान है उसको फौरी तौर पर इंटीग्रेट करना चाहिए, और AJK को भी ये चॉइस देनी चाहिए। मैंने इस पे आर्टिकल्स भी लिखे हैं, किताब में भी लिखा, क्योंकि सब्जेक्ट टू फाइनल सेटलमेंट ऑफ कश्मीर। मैं आपको बताऊं कि कभी आप गिलानी साहब मरहूम को सुने तो वो क्या कहते थे, हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है,
अच्छा, इसी तरीके से जब 5 फरवरी को आप जाते हैं तो सारे कश्मीरियों ने क्या प्लेकर्ड उठाया होता है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। भाई प्लेबिसिट तो हो चुका, इन लोगों को लीजिए और इनको वो हक दीजिए जो जो हमें मिलना चाहिए। हाँ, जो मकबूजा कश्मीर के लोगों को जो हक नहीं मिल रहा उसके लिए आवाज़ उठाते रहिए, और वो हम अपने यूएन रेजोल्यूशन के साथ बिल्कुल उसको ना छोड़ें, अपनी पोजीशन रखें। और चीनी भी हमें ये मशवरा देते रहे कि अपनी फॉर्मल पोजीशन ना छोड़िए। लेकिन दूसरी बात जो मैं करने वाला हूँ उसके ऊपर भी दो राय हो सकती है, बल्कि शायद 2 से ज़्यादा हो जाए। मेरा यह ख्याल है कि कॉन्फ्लिक्ट को ट्रेड के साथ डीकपल करना चाहिए। ये मेरा अपना ज़ाती ख्याल है, बहुत सारे लोग इससे इत्तफाक नहीं करते। मैं उसकी मिसाल इस तरह देखता हूँ कि चीन के इस वक्त अमेरिका के साथ बड़ा सख्त मुसाबका है, लेकिन तजारत 700 बिलियन डॉलर की है। हिंदुस्तान की चीन के साथ स्ट्रेटेजिक राइवलरी है, लेकिन 125 बिलियन डॉलर की वो ट्रेड करते हैं। तो मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ कि तजारत के रास्ते खुले रहने चाहिए, और लेकिन वो अभी नहीं हो सकता जब तक मोदी सरकार अपना रवैया तब्दील नहीं करती। यूनिलैटरली हम नहीं कर सकते, ये मेरा ख्याल है जी इस पर। थैंक यू। वेरी क्विकली, बिकॉज मेरा ख्याल जरा वेरी क्विकली, जस्ट वेरी क्विकली, बिल्कुल इस पर सिर्फ मैं इतना कहूँगी, ट्रेड और बहुत आसान है कहना कि इसको डीकपल कर दें। अव्वल तो यह कि हिंदुस्तान चाहता ही नहीं है। नंबर दो, कोई मुल्क जिसकी कमज़ोर मईशत हो उस वक्त ट्रेड नहीं खोलता, वो तो बिल्कुल ही बर्बादी होगी हमारी, टोटली हम बर्बाद हो जाएंगे अगर हम ऐसे वक्त पे ट्रेड खोलें जब हमारी इकोनॉमी जो है वो अभी उठी नहीं है। और तीसरी चीज़ मैं ये कहूँगी वेरी क्विकली कि जब हमने ट्रेड खोली थी तो आपको पता है क्या हुआ था मुशरफ के ज़माने में, विच वॉज़ द मोस्ट प्रोलॉन्ग पीरियड जबकि ट्रेड खुल गई थी, वो हमारा माल वागा से आगे जाने नहीं देते थे, और जिसको कहते हैं नॉन टैरिफ बैरियर्स वो लगा देते थे, बिकॉज वो कोई फॉर्मल चीज़ नहीं होती, अगर आप चीज़ें ही वहाँ सड़ती रहें बैठी हैं आगे ही नहीं जा रही। हमने बहुत दफ़ा उन मुज़ाकरात में उनको कहा उस ज़माने में कि आप ये तो हटाएं ना, ये क्या कर रहे हैं, आपकी चीज़ें तो धड़ाधड़ आ जाती हैं हमारी तरफ, हमारी चीज़ें जब जाती हैं तो मेरा तो मौक़िफ़ ये है कि जब तक हमारी मईशत स्ट्रॉन्ग नहीं होगी हम ये नहीं अफोर्ड कर सकते, जब तक हिंदुस्तान ये सिग्नल नहीं लेगा कि ये तो ट्रेड खोल दिया कश्मीर तो कुछ नहीं है, ये तो उन्होंने सौदा कर दिया है, ट्रेड की खातिर कश्मीर का सौदा ना मंजूर। जस्ट टू ऐड टू दिस, हमारे बहुत करीबी दोस्त चाइना ने पाकिस्तान को एक दफ़ा 1990s के शुरू में सजेशन ये दी थी कि आप अपने मसाइल को कुछ अरसे के लिए बैक बर्नर पे रखें और अपनी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ करें, जो बात आप दोनों फरमा रहे हैं। और जब आप इकोनॉमिकली इतने स्ट्रेंथन हो जाएंगे, द पॉइंट दैट डॉक्टर साहब हैज़ एल्यूडेड टू इंटरनल स्ट्रेंथनिंग ऑफ इकॉनमी, तो फिर यू नेगोशिएट योर प्रॉब्लम्स फ्रॉम अ पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ, एंड दैट इज़ हाउ द फॉरेन पॉलिसी टैंक्स, राइट? ओके, विदाउट फर्दर ड्यू, मुझे तो बहुत बुरी तरह तकरीर आ रही है फॉरेन पॉलिसी पर, बट आई विल सप्रेस माई नोशंस। आई नो देर आर लॉट ऑफ पीपल इन दिस रूम हु वॉन्ट टू आस्क मी अ क्वेश्चन, एंड देर वॉज दिस यंग पर्सन, जी बिल्कुल, जिन्होंने मुझे डॉक्टर मलिया लोधी समझ के मेरे साथ बड़ी अच्छे तरीके से तस्वीर भी खिंचाई, और बहुत डिसअपॉइंट हुई। यू वर द वन, यू गेट द फर्स्ट चांस, बट वेरी ब्रीफ क्वेश्चंस, एंड उसके बाद सहरिश आपको चांस मिलेगा। वी विल टेक 3 क्वेश्चंस, 1 liners, एंड नो रेटरिक, ठीक है? शुक्रिया जी। मेरा क्वेश्चन जो है वो मलिया लोधी से है। मैम, आप अपने कॉलम्स में अक्सर न्यूट्रलिटी की बात करते हैं, ख़ासतौर पर इकॉनमी के हवाले से। आवाज़ आ रही है? न्यूट्रलिटी की आप बात करते हैं, ख़ासतौर पर हमें अभी जो हमारा इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है ना, वहाँ पे हमारा सारा डिपेंड जो है वो ब्रिटन वुड इंस्टीट्यूट पे है, वर्ल्ड बैंक और IMF पे, और आज अभी हम लोग जो डिफॉल्ट से बच गए ना, वो IMF के बेल आउट पैकेज से बच गए। और यहाँ पर आप कह रहे हो कि चाइना जो है वो कम अप विद अ क्वेश्चन, क्वेश्चन हम न्यूट्रलिटी अफोर्ड कर सकते हैं फॉरेन पॉलिसी में, हमारा डिपेंडेंस जो इकोनॉमी का जो करंट सिचुएशन है। जी सैरिश। ओके, अस्सलाम वालेकुम। आई जस्ट वांट टू लाइक टू नो दैट, ठीक है, हमारे इंडिया के साथ ताल्लुकात
अच्छे नहीं रहे, कभी भी नहीं रहे. बट व्हाट हैज स्टॉप्ड अस टू बीइंग इन ट्रेड विद द सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स, बिकॉज वी हैव द पोटेंशियल ऑफ $50 billion इन सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स. सो वो व्हाट हैज स्टॉप्ड अस. सेकेंडली इन फॉरेन पॉलिसी, वन मोर as a diplomats, what steps can be taken to project a positive Pakistan as cultural diplomacy and economic diplomacy? Thank you so much. Actually, these are three questions by themselves. बिल्कुल पीछे जो साहब पिंक शर्ट में पूरा अपना हाथ खड़ा कर रहे हैं, जी. अगर एक पीछे रहें तो that would be better. So that, sir, आप सवाल कीजिए. थैंक यू. तारिक सियाल मेरा नाम है, मैं कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में PhD कर रहा हूँ और जर्नलिस्ट भी हूँ. तो मेरा बुनियादी तौर पर दोनों पैनल के हजरात से क्वेश्चन है कि पाकिस्तान की आप फॉरेन पॉलिसी में आप खुद भी इंगेज रहे हैं, तो हमारी फॉरेन पॉलिसी में अब या दूसरे इदारों में भी जो इनक्रोचमेंट हो रही है मिलिट्री की, उनकी इन्वॉल्वमेंट, जो अभी पहले वो कश्मीर की पॉलिसी वो बनाते थे, अभी तो ये हम कभी फोन करते हैं किसी को बंदे को, सवाल तो वो कीजिए सियाल साहब. मेरा सिंपल क्वेश्चन ये है कि ये जो इंक्रोचमेंट है वो हमारी फॉरेन पॉलिसी को किस तरह नुकसान पहुंचा रही है. सहरी साहिबा, आपने सवाल किया कि सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स के साथ वाई आर वी नॉट एबल टू एंगेज दैट मच. आई थिंक वन मेजर फैक्टर इज अफगानिस्तान, बिकॉज अफगानिस्तान अनफॉर्चुनेटली हैज़ बीन ए विक्टिम ऑफ फॉरेन एग्रेशन फॉर नियरली टू फोर डेकेड्स, एंड देयरफॉर मच ऑफ द वेज गो थ्रू फॉरेन थ्रू अफगानिस्तान. द सेकेंड रीज़न इज के जो हम चाइना के रास्ते कनेक्टिविटी है वो अभी पूरा साल नहीं है, और वो कुछ ऊपर जाके बहुत बर्फ़ वाला रास्ता आ जाता है, और फिर वहाँ से हम ताजिकिस्तान को जा सकते हैं, लेकिन ताजिकिस्तान किर्गिज़िस्तान में इतना तजारत का पोटेंशियल नहीं है. असल पोटेंशियल ये है कि एनर्जी रिच सेंट्रल एशिया से कंज्यूमर रिच साउथ एशिया की तरफ जाएं, तो वो अफ़गानिस्तान जब तक नहीं आता उस वक्त तक मेरे ख्याल में ये मुश्किल होगा उसको कवर करने की. नहीं, वो सही कह रही हैं आप, लेकिन जो फिज़िकल लिमिट्स हैं ताजिकिस्तान की, मैं ख़ुद उनके वजीर सदर से भी ये सुना है कि उनकी सबसे ज़्यादा ख्वाहिश ये है कि वाखान की पट्टी से आप हमें रास्ता दें. अफ़गानिस्तान नहीं चाहता, ये नहीं देने चाहता. वो कहते हैं नहीं, हम आपको ये रास्ता नहीं देंगे. तो इस तरह के कुछ मसाइल हैं जिसकी वजह से अगर वो आप साइन भी कर दें तो शायद वो नहीं मिलेगा. फिर एक सवाल आया था कि मिलिट्री एनक्रोचमेंट इनटू, वो साहब ने पूछा. देखिए मैं आपको बताऊं कि मुझे याद है कि हमारे जितने डिट्रैक्टर्स हैं उनकी बड़ी ख्वाहिश रही है कि पाकिस्तान में सिविल और मिलिट्री के दरमियान एक खलीज डाली जाए. वो आज की बात नहीं है, बड़ी पुरानी बात है. तो मुझे याद है कि जब उरी 2016 में जब बुरहानुद्दीन वानी का वाकया होता, हमने बड़ी ज़बरदस्त तकरीर करनी थी न्यूयॉर्क में, तो तीन चार दिन पहले उरी का वाकया हो गया जिससे ये लगा कि ये फॉल्स फ्लैग है, क्योंकि वो पाकिस्तान की उसमें से निकालना चाह रहे थे जोश खरोश. तो एकदम से बड़ी कुवतों के लोग आके हमें हमारे पीछे पड़ गए, और उनमें से एक बड़ी ताकत के वज़ीर ख़ारजा ने हमारे वज़ीर आज़म से वन ऑन वन की ख्वाहिश की. जब वन ऑन वन ख़त्म हो गई तो हमने उनसे पूछा कि वो क्या कह रहे थे, तो वो कह रहे थे कि जी आपकी फ़ौज आपको धोखा देती है. तो हम बेयक ज़बान होके जितने लोग थे हमने कहा कि सर ये तरीका है कि सिविल को मिलिट्री से और मिलिट्री को सिविल से लड़ाया जाए. मैं नहीं समझता कि खारजा पॉलिसी में कम अज़ कम कोई भी दो राय रही है. यस, रिव्यू इस बात का है कि दुनिया बदल रही है तो आप रिव्यू कीजिए, वरना चीन के साथ दोस्ती पर कोई दो राय हैं? कोई दो राय नहीं है. मिसाल के तौर पर अफगानिस्तान का मसला हम हल करना चाहते हैं, कोई दो राय नहीं, लेकिन वो अफगानिस्तान के अपने डायनामिक्स हैं. ईरान के साथ हम तजारत भी करना चाहते हैं, वहाँ सेंक्शंस लगी हुई हैं, उसके मसाइल हैं. तो कोई ऐसा नहीं है जिस पर दो, बहुत ही ये एक बात बनाई गई है
जिसको मैं इतने सालों से महसूस कर रहा हूँ कि ये जरूरत से ज़्यादा इसको एग्जरेट किया जाता है, शायद इसके पीछे कोई एजेंडा हो। थैंक यू सर, आई एम सो सॉरी, आई एम पुशिंग यू पीपल, बट वी आर प्रेस्ड फॉर टाइम। मैडम, टू मिनट्स। वेरी क्विकली, आई थिंक एक सवाल था आपने पूछा था शायद, न्यूट्रल फॉरेन पॉलिसी। न्यूट्रल तो कोई चीज़ होती नहीं है, हम न्यूट्रल नहीं है, हम न्यूट्रल नहीं है, हम न्यूट्रल नहीं है, न्यूट्रल नहीं है, हम न्यूट्रल नहीं है। चाइना इज़ अ ओवरराइडिंग स्ट्रेटेजिक प्रायोरिटी। Nothing compromises our friendship with China. No country in the world can come in the way of our friendship with China. Okay? Now, आपका असल सवाल ये है कि क्या independent foreign policy हो सकती है कि नहीं? Independent foreign policy. उसके लिए मेरा जवाब जो मैं शुरू जहाँ से किया, मैं बहुत मुख्तसरन कहूँगी, आप अपनी strength बनाएं घर पे, ताकि आपको वो strength हो, कुवत हो कि आप एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी कर सकें। लेकिन मैं तीन एग्जांपल्स वेरी क्विकली देना चाहती हूँ। ओके, दो दे देती हूँ, ये कह रही हूँ तीन ना दें, दो सही, दो एग्जांपल्स इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी। हमारा जो जौहरी प्रोग्राम है वो कैसे हमने किया, कैसे हमने सिक्योर किया? अमरीका ने सेंक्शन लगाए, यूरोप ने सेंक्शन लगाए, एम्बागो लगाए, हमारी इक्विपमेंट रख ली, क्या कुछ नहीं किया। पाकिस्तान ने कहा नो, हम नहीं मानेंगे, हमारी नेशनल सिक्योरिटी नॉन नेगोशिएबल है। सो वो इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी नहीं है तो क्या है? कर गए ना फिर हम, जिसको वेस्ट कहता रहा ये तो डबल गेम खेल रहे थे, हम हमेशा कहते थे कि तुमने कम डबल गेम खेली, हमें कहते हो डबल गेम। हम अपने नेशनल इंटरेस्ट के लिए जो मर्जी गेम खेलेंगे हम खेलेंगे, ठीक है जी। अच्छा, और दूसरा वेरी क्विकली दूसरा एग्जाम्पल है, कोल्ड वॉर के ज़माने में हमने चीन के साथ दोस्ती शुरू की। अमरीका ने, ये आज़ाद साहब को मालूम है बहुत अच्छी तरह से, ये तारीख के बिल्कुल वो हैं एक्सपर्ट, उस वक्त अमरीका ने कहा चीन के साथ मत करो दोस्ती, ये क्या कर रहे हो, हमने तो इतना कुछ असला दिया है तुम्हें कम्युनिज्म को लड़ने के लिए और तुम दोस्ती करने जा रहे हो। हमने कहा जी सॉरी, हमारे नेशनल इंटरेस्ट जो हैं वो सुप्रीम है, हम आपके इंटरेस्ट नहीं परस्यू करेंगे, हम अपने इंटरेस्ट करेंगे। और पाकिस्तान ने चीन के साथ दोस्ती की। सो मेरा ख्याल है हमारे इसलिए कि यहाँ इतने यंग लोग भी बैठे हैं, हमें उन चीज़ों पे भी फ़ख्र करना चाहिए जो हम कर पाए हैं अपनी तारीख में। हम सारा वक्त अपने आप को बुरा ना कहें, ठीक है हमारे में कमज़ोरियाँ हैं, ठीक है हमें इस्लाह की ज़रूरत है, हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत है, लेकिन हमें वो भी देखना चाहिए कि तारीख में हमने क्या क्या किया है और सिक्योर किया है और अचीव किया है। थैंक यू मैडम। जो साहब रेड शर्ट में है, बराए मेहरबानी आप जरा खड़े हो जाइए, आप ही पीछे मत देखिए, आपको ही मैं कह रही हूँ भाई। जी जी, कैन यू आस्क अ क्वेश्चन? उस वक्त तक वॉलंटियर पहुँचते हैं आपने तक। जी इस साहब यहाँ से, जी आप इसके बाद आपकी टर्न है। द यंग लेडी, जेस, मेरे अब्दुल्ला मोहम्मद, आई एम फॉरन अफेयर करस्पॉन्डेंट एट डॉन। एजाज़ अहमद चौधरी से बिल्कुल टू शॉट्स। एक ये कि अफगानिस्तान के जो फेल्यूअर है और हमने जो कैलकुलेशन की थी कि अफगान तालिबान आएंगे तो हमारे कोई दिन अच्छे हो जाएंगे और हम देख रहे हैं कि हमारे दिन कितने अच्छे हैं। और वहाँ पर जाके एक हमारे डी जी आई एस आई फैज़ हमीद साहब ने फ़ख्र से चाय का कप उठा के कहा कि सब कुछ अच्छा होगा। तो आप समझते हैं कि अफगानिस्तान के जो डिबैकल है वो हमारी सिक्योरिटी इंटेलिजेंस फेल्यूअर थी। एक दूसरा ये कि आपने कहा कि मोदी जो है वो फॉरेन पॉलिसी हमारे साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं चाहता। नवाज शरीफ साहब ने कोशिश की, कारगिल का एडवेंचर हुआ, जरदारी ने कोशिश की, हिस्ट्री में मत जाइए, मुंबई अटैक्स हुआ। तो ये अफगान इंडिया नहीं चाहता कि हम नहीं चाहते। थैंक यू। आप कर लें दोस्ती, आप कर लें, आप ज़रा इंडियन स्टेटमेंट ज़रा देखें, आप इंडियन स्टेटमेंट देख लें, आप फिर आप खुद जवाब दे दें इस सवाल का। ये तो बड़ा आसान होता है खड़े होकर कहना कि जी हमारे हर चीज़ हमारी बुरी नहीं है, ये याद रखें। 2019 से पहले इंडिया ने हमारे साथ डायलॉग सस्पेंड किया था, हमने नहीं किया था। तारीख की हकीकत पर जाइए, फैक्ट्स पर जाइए, आप सिर्फ ओपिनियन वॉइस कर रहे हैं। हम भी चाहते हैं कि ताल्लुकात हों, हम भी चाहते हैं बेहतर नेबरली रिलेशंस हों, लेकिन यकतरफा नहीं हो सकता। कोई असूली मुल्क यकतरफा इस तरह की हरकत नहीं कर सकता। और इस वक्त आप उनकी स्टेटमेंट्स देख लें, एक स्टेटमेंट दिखा दें मुझे, एक वन।
इन द लास्ट थ्री इयर्स एक स्टेटमेंट मोदी हुकूमत की जो वो चाहते हैं कि हमारे साथ बायलैटरल जो है प्रोसेस शुरू करें, एक दिखा दें, मेरा नाम बदल दें। अस्सलामु अलैकुम, आई एम नायाब ज़हरा फ्रॉम कायदे आज़म यूनिवर्सिटी। माय क्वेश्चन इज, दिस टॉपिक हैज़न्ट बीन एड्रेस्ड, बट व्हाट वुड बी द इम्पैक्ट ऑफ द रीसेंट डिपोर्टेशन ऑफ अफगानीज ऑन द फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान? और अगर हम उनको टाइमली लीगलाइज कर देते तो अभी हम इकॉनमी की बात कर रहे थे, तो जो भी वो अर्न करते हैं और ऑल दैट, वो हमारे कैपिटल में जा सकता था। तो इसके बारे में मैं पूछना चाहूँगी, व्हाट वुड बी एंड वॉलंटियर काइंडली ये साहब जो बहुत जी जैकेट में जो हैं ब्राउन जी। अच्छा अच्छा ज़रूर। देखें, अफ़गानिस्तान में जो मसाइल हैं उसका ज़िम्मेदार पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान तो अफ़गानिस्तान की हमेशा से मदद ही करता रहा है। कौन सा मुल्क है जो इतने रिफ्यूजीज़ को इतने साल अपने पास मेज़बानी करे? कौन सा मुल्क है दुनिया का, दिखा दे मुझे कोई। लेकिन ये भी तय है कि जो कोई गैर कानूनी रहता है किसी भी मुल्क में, उसको डिपोर्ट किया जाता है। पाकिस्तान ने भी ये थोड़ी कहा है कि जो डॉक्यूमेंटेड रिफ्यूजीज है वो भी चले जाएं, यहाँ तो अनडॉक्यूमेंटेड की बात हो रही है। तो मैं नहीं समझता कि सेल्फ बैशिंग, हर वक्त अपने आप में ही सारे वो ढूंढें। ठीक है, रिव्यू करना चाहिए, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन भी अच्छी चीज़ है, उसको देखना भी चाहिए, पर ये ज़रूरी नहीं है पाकिस्तान की ही सारी जिम्मेदारी है। पाकिस्तान ने तो अपना घर तबाह कर दिया कि अफगानिस्तान में कम्युनिस्ट वो ना आ सकें, वो ना आके उनको उनका यानी जिसे कहते हैं उनकी आज़ादी मजरू ना हो सके। इससे ज़्यादा और कोई क्या करे? आप एक आध कोई जुमला, कोई एक आध कोई सीन टीवी पे आ जाता है, उसको आजकल बड़ा ही सोशल मीडिया में डिसप्रोपोर्शनेटली पे। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए बड़ी, पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के लिए बहुत कुर्बानी दी है और वो उसका फ़र्ज था क्योंकि वो हमसाया मुल्क है, हमें करना चाहिए था। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि जो अनडॉक्यूमेंटेड रिफ्यूजीज़ हैं वो रहें। मेरे ख्याल में या उनको डॉक्यूमेंट हो जाना चाहिए था या उनको बाहर जाना चाहिए था, और आहिस्ता आहिस्ता वो जा रहे हैं। ठीक है, आप अगली सीन्स ना क्रिएट कीजिए, लेकिन दुरुस्त है ये जो रास्ता है। सवाल पूछा गया था, एक सवाल जल्दी से उसका जवाब मैं देना चाहूँगी। एक तो ये कि अफ़गानी उनकी करेंसी है, उनके लोग अफ़गान हैं, ये ज़रा याद रखा करें। अगर आप ज़रा और मुल्कों की इज़्ज़त करेंगे तो वो भी आपकी इज़्ज़त करेंगे। अफ़गानी उनके पैसे का नाम है। सो इस पे मैं ये कहूँगी कि ये जो फ़ैसला किया गया है, ये एक अबूरी हुकूमत का कोई हक नहीं था ये फ़ैसला करना। ये फैसला हमारी आवाम को करना चाहिए था पार्लियामेंट के ज़रिए, और ये फैसला इस तरीके से करना चाहिए था कि जिन लोगों को, गरीब लोगों को हमने पनाह दी, मुसलमान होने के नाते और इंसान होने के नाते, उनको इस तरह से धकेल देना और निकाल देना, मैं समझती हूँ कि हर फैसले का एक तरीका होता है उसको इम्प्लीमेंट करने का, ये तरीका मुनासिब नहीं था। ये मैं समझती हूँ जो हम हैं लोग पाकिस्तानी, खुले दिल के लोग हैं, हम अपने घर खोल देते हैं, अपने दिल खोल देते हैं महाजरीन के लिए। हमारा अपना मुल्क जो है वो महाजरीन पे मबनी है। 1947 में क्या हुआ था? तो हमें एक ह्यूमेन एटीट्यूड अडॉप्ट करना चाहिए और गरीबों पे अपना गुस्सा नहीं निकालना चाहिए। अगर गुस्सा निकालना है तो अपनी अफगान पॉलिसी तब्दील करें और गुस्सा तालिबान पे निकालें। रेस्पेक्टेड पैनल, मेरा जल्दी से सवाल कर जी जी, एंड नीली शर्ट में जो बच्ची है, मेरा ये सवाल है जी जी, इसके बाद आई एम वेरी सॉरी टू द रेस्ट ऑफ द ऑडियंस, टाइम खत्म हो गया, बिकॉज उन दोनों को मैंने पहले से कहा हुआ था, तो मैं सिर्फ इस बच्ची से क्वेश्चन ले रही हूँ। माई अपॉलोजीज, मैं और किसी से सवाल नहीं ले सकूँगी, बट द पैनलिस्ट आर हियर, तो आप लोग उनसे बाद में एंगेज कर लीजिएगा। प्लीज़ सवाल कीजिए। मेरा ये सवाल है कि वाट आर नाउ फॉरेन पॉलिसी ऑप्शंस फॉर पाकिस्तान, गिविन दैट जिसको हम अपना आर्क राइवल समझते हैं इंडिया, इसी साल में SCO की समिट होस्ट की, शंघाई कोऑपरेशन, ब्रिक्स की समिट होस्ट की, इंडिया इकोनॉमिक इतना अपने आप को बूस्ट करता जा रहा है,
तो हम उसको कैसे काउंटर कर सकते हैं फॉरेन पॉलिसी लेवल पर? थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. मेरा क्वेश्चन इज स्पेसिफिकली फ्रॉम डॉक्टर मलिया लोधी. आई वांट टू आस्क हर ओपिनियन ऑन पाकिस्तान स्टैंड्स और फॉरेन feminist foreign policy, and where does Pakistan stand on it, and how we can use it as a soft power in current economic scenario. Dekhen, Pakistan Hindustan ke saath hamesha se achhi hamsayagi rakhna chahta hai aur hamesha se aman ki khwahish ki hai, lekin ye yaktarfa to nahi ho sakti. 2014 से मोदी सरकार ने कोई ऐसा नहीं दिखाया जेस्चर कि 9 साल हो गए, बहुत टाइम है, कि जिसको पाकिस्तान रेसिप्रोकेट कर सकता है. जो हमने यूनिलैटरली भी किए वो भी नहीं हो सके. इसमें कोई शक नहीं है कि हिंदुस्तान की आजकल गाड़ी छिन रही है. अमेरिका का वो प्रेफर्ड चॉइस है, वो चीन को कंटेन करने के लिए हिंदुस्तान को इस्तेमाल करना चाहता है. इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी में उनको बहुत ज़्यादा हिस्सा दिया हुआ है. लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि पाकिस्तान उनको एक रीजनल हेजमोन मान ले. पाकिस्तान की अपनी एक हैसियत है, अपना एक बड़ा मुल्क है. अगर आप जवाहरलाल नेहरू साहब की किताब पढ़ें, डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तो आपको पता चलेगा कि पूरे हिंदुस्तान की सिविलाइजेशन की इब्तिदा पाकिस्तान से हुई थी, बल्कि इंडिया का नाम भी इसी रिवर इंडस से निकला था. तो इस वजह से पाकिस्तान जो है वो अपनी एक हैसियत रखता है. ठीक है, आजकल हम ज़रा थोड़ा कमज़ोर हैं, हमारी इक्तिसाद कमज़ोर है और हमें उसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए, लेकिन बुनियादी चीज़ों के ऊपर मेरे ख्याल में हम कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते. हमें इंतज़ार करना पड़ेगा हिंदुस्तान में एक ऐसी क़यादत का जो पाकिस्तान के साथ हकम साइगी का सोचे. मैं तो हमेशा एजाज साहब से एग्री करती हूँ, इनसे इतना कुछ सीखा है. सो आई विल नॉट कम्प्लीटली, आई वोंट डिसएग्री एट ऑल विद व्हाट यू हैव सेड, एब्सोल्युटली. मगर मैं ये ज़रूर कहूँगी कि बजाय बार बार बाहर देखने का, चाहे खित्ते में ही देख रहे हैं, अंदर तो देख लें. पहले अपना घर ठीक कर लें भाई. ये क्यों देख रहे हैं कि उसने ये होस्ट कर लिया है, वो होस्ट कर लिया है? छोड़ दें इसको. अपना घर जब ठीक करेंगे तो फिर सब फॉरेन पॉलिसी वहीं से फिर इमर्ज करेगी. सो प्लीज़, मैं तो अपने रूलिंग एलीट जो भी है, जो भी हुकूमत आती है, उनको यही कहती हैं कि आप इतना ज़्यादा ऑब्सेस ना हो बाहर के, बाहर से. पहले आप अपनी जो हमें जो रिफॉर्म्स करने हैं और अपनी कंट्री को स्ट्रेंथन करना है वो कर लें, और उसी से जहाँ से मैंने शुरू किया था वहीं से आपकी फॉरेन पॉलिसी को तकवीत मिलेगी. जहाँ तक फेमिनिस्ट फॉरेन पॉलिसी का ताल्लुक है, कितना अच्छा सवाल है, मेरे दिल का सवाल है ये. लेकिन अभी हम बहुत दूर हैं उससे, लेकिन मंजिल तो है हमारी, एक दिन तो पहुँच जाएंगे वहाँ. इतनी ज़्यादा ख्वातीन हैं इस ऑडिटोरियम में, आप लोग हाथ उठाएं अगर आप चाहते हैं कि ख्वातीन को ज़्यादा रोल मिलना चाहिए फॉरेन पॉलिसी में. देख लें, मर्द भी उठा रहे हैं भाई, वेरी गुड, और उठाएं. चले चले चले, हिम्मत दिखाएं, कुछ नहीं होगा, मर्द आपसे कुछ नहीं छीनेंगे हम. सो आपका अपना जवाब मिल गया, राइट? ओवर दिस नोट दैट वी विल इंशाल्लाह गेट अ वेरी होलिस्टिक पॉलिसी अपरेटिस, एंड वी हैव अ यंगर जनरेशन व्हिच इज मोर इन्वेस्टेड एट होम, एंड दे आर मोर नुआंस्ड than our generation when it comes to having concern about the country. I would like to extend my gratitude to both the panelists. Policy ko humne silo mein dekhna hai ya policy ko humne holistically dekhna hai, ye hamari choice hai. Putting the house in order is the most important first and initial step that we need to do before we start looking outside. बट जब हम कनेक्टिविटी की बात करते हैं और उसमें सीपेक और बीआरआई की बात आई, तो एक जो चीज़ हम लोग पहले डिस्कस कर रहे थे कि अगर पाकिस्तान नई मार्केट्स को देखे जिसमें अफ्रीका एक बहुत बड़ा पोटेंशियल रखता है, हमारी यंग स्पीकर ने कहा सेंट्रल एशिया का, तो इन मार्केट्स को देखना बहुत ज़रूरी है. ओवर दिस नोट, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे, एंड आई एंड दिस पैनल. ऑल द बेस्ट.